अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम मोहम्मद साद सलमान है। मैं न्यू शक्राल इस्लामाबाद से यहाँ पे आया हूँ। मेरी वालदा को तकरीबन 6-7 साल से बैक पेन, उसके बाद घुटने का दर्द और कंधों का भी मसला था कुछ। तो काफ़ी डॉक्टर्स के पास हम गए, मुख्तलिफ़ तरीक़े इलाज जो थे वो अपनाए, लेकिन कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हो रहा था। जबकि कुछ डॉक्टर्स ने तो ये बोला कि घुटना जो है ये वैसे सेट नहीं होगा, इसकी रिप्लेसमेंट होगी कटिंग करके। लेकिन यहाँ पे हम आए CPT पाकिस्तान में, तो यहाँ से इनके 6 सेशंस थे जो कंप्लीट करने के बाद काफ़ी फ़ायदा हुआ है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये मुकम्मल ख़त्म हो जाएगा, सेट हो जाएगा। तो बेहतर यही है कि डिफरेंट मेडिसिन्स और इंजेक्शंस और कटिंग से बच के इंसान अगर ये इलाज करवा ले तो ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। शुक्रिया।